यहाँ लोग मांगने पर भीख नहीं देते और तुम मदद की उम्मीद रखते हो। तुम्हें पता है मैं तुम्हें सीरियसली क्यों नहीं लेता? क्योंकि तुम कुत्ते हो और तुम्हारी तो आदत है भौंकने की। मुझसे जलते हो तो अपनी जलन को थोड़ा कम रखना, क्योंकि मेरी वजह से लोग इंस्पायर कम एक्सपायर ज़्यादा होते हैं। जिंदगी में पैसा इतना कमाओ कि एक दिन शोरूम में ले जाकर अपनी माँ से ये कह सको, माँ जिस गाड़ी पर आज तुमने उंगली रख दी वो गाड़ी आज हम घर लेकर जाएंगे। अगर जिंदगी में कुछ करना चाहते हो तो मतलबी लोगों को फोन में नहीं जिंदगी में ब्लॉक करो। बेटे दोस्त बनकर समझा रहे हैं, समझ जाओ, वरना बाप बनकर समझाने आए तो बहुत नुकसान हो जाएगा तुम्हारा। कुछ कल के पैदा हुए बच्चे हैं जो मेरे बारे में मुंह चला रहे हैं, जिन्हें मेरा नाम भी इज्जत से लेना नहीं आता। वो मुझे इज्जत के बारे में बता रहे हैं। डियर एक्स का मतलब इन सब को समझा दो, और इस बार इज्जत दी गई है, अगली बार ले ली जाएगी। इनके कानों में भर दो, ऊपर से लेकर नीचे तक, 1 से लेकर 100 तक सबको टैग कर दो। इज्जत मेरे लिए बहुत बड़ी चीज़ है और इसकी उम्मीद मैं छोटी सोच वालों से नहीं करता। अगर ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना है तो छोटी सोच वालों के बारे में सोचना छोड़ दो। महफिलों में मेरा नाम लेकर मुझे जलाने वालों, पहले अपनी तो बुझा लो। तुम्हें मेरी जितनी बुराई करनी है कर लो, मेरी मानो तो चीख चीख के अपना गला फाड़ लो, और अगर है दम तो आओ, भला मेरे सर का एक बाल भी उखाड़ लो। मैं कुछ लिखूं तुम्हारे बारे में, इस लायक नहीं हो तुम। याद रखना, जब तुम्हारा बुरा वक्त आएगा ना, लोग तुम्हारा फोन नहीं सिर्फ फायदा उठाएंगे। हम कुछ दिन के लिए खामोश क्या हुए, लोगों के मुंह चलने लगे। सुनो, मुंह उतना ही चलाया करो जितना सुन सको। अगर मैं तुम्हें बुरा लगता हूँ या तुम मुझसे जलते हो तो मैं लिस्ट में तुम्हारा स्वागत करता हूँ। लाइन में पीछे जाकर खड़े हो जाओ। मेरे बेटे के 95% मार्क्स थे। मेरा बेटा हमेशा फर्स्ट आता है। मेरा बेटा स्पोर्ट्स में अच्छा है। हर मोड़ पर मिलेंगे तुम्हें ऐसे लोग। इन्हें बस एक चीज़ समझाओ कि जाओ तुम अपने बच्चों को लायक बना लो, हम नालायक ही ठीक है। यादों के शहर में एक छोटा सा तूफान आया है। वो तूफान भी उसी के नाम का है। वो अपने फ़ोन का एक भी नंबर डिलीट नहीं करती, चाहे वो काम का ना हो, ये सोचकर कि रिचार्ज तो करवा ही देगा, ये भी काम का है। ये वो मतलबी लोग हैं जो मुझे बर्बाद करने चले थे, आज खुद बर्बाद हैं। बेटा हिसाब अभी बाकी है, याद रखना। मैं भले ही तुम्हारा नाम भूल जाऊं, पर चेहरे सबके याद हैं। तुम्हें मुझ पर भरोसा करना है तो करो, वरना पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो। मैं कोई निरमा डिटर्जेंट थोड़ी हूँ। मुझसे चलने वालों, जरा एक बात सुनो। अभी कामयाबी देखना बाकी है,
मर मत जाना। का फंक्शन यही खत्म करते हैं। अब अगर तुम लोग कोई वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मारो। एम करते हैं 1.5 मिलियन लाइक्स के लिए। कर दो यार, ये इंसान खुशी से झूम उठेगा। पैसे नहीं मिलते लेकिन खुशी जरूर मिलती है। और यार चौर बढ़ती रहनी चाहिए। सब्सक्राइब करो यार, वो जो लाल वाला बटन है उस पे सांप बिच्छू केकड़ा मधुमक्खी जो भी पकड़ने का अपने हाथ में गूदा रखते हो ना, उसे फेंक के मारो। मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूँ, वो मोहित के लिए रिश्ता आया है। बाय मोहित। हाँ लड़की तो देखा। अब